हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। हम शुरू करने जा रहे हैं अ पैक विद द सन सप्लीमेंट्री क्लास 6 की चैप्टर 1 अ टेल ऑफ टू बर्ड्स। इसमें दो बच्चों की कहानी है। ठीक है, एक चिड़िया है, उसके दो बच्चे हैं। उनके साथ क्या होता है वो हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। चलिए शुरू करते हैं। अ मदर बर्ड एंड हर टू यंग वंस लिव्ड इन अ फॉरेस्ट। एक मदर बर्ड थी, वो अपने दो बच्चों के साथ, छोटे बच्चों के साथ, ठीक है, न्यू बॉर्न बेबी होते हैं ना, उनके साथ फॉरेस्ट में यानी जंगल में रहती थी। द मदर वॉज किल्ड इन अ स्टॉर्म। एक स्टॉर्म आ जाता है, तूफान आ जाता है, बहुत तेज आंधी जो तूफान में बदल जाती है, ठीक है, वो आ जाती है और उसकी वजह से क्या, मदर बर्ड जो होती है वो किल हो जाती है, उसकी डेथ हो जाती है। एंड द यंग बर्ड्स वर सेपरेटेड फ्रॉम ईच अदर। और जो दो बच्चे होते हैं, न्यू बॉर्न बेबीज, वो एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। ईच फाउंड अ डिफरेंट होम, और वो अलग अलग उनको घर मिलता है। ठीक है, तो इस स्टोरी में अब हम पढ़ते हैं कि ये क्या स्टोरी है, क्या होता है इस स्टोरी में। There once lived a bird and her two newborn babies in a forest. एक जंगल में एक बर्ड रहती थी, मदर बर्ड, और उसके दो न्यू बॉर्न बेबीज थे। ठीक है, दो उसके छोटे से बच्चे थे जो अभी जन्मे ही थे। वो कहाँ रहते थे? वो फॉरेस्ट में रहते थे। दे हैड अ नेस्ट इन अ टॉल। उनका जो नेस्ट था, घोंसला था, वो एक लंबी सी शेडी ट्री पर था, एक बड़े से ट्री पर था। ठीक है, एंड देयर द मदर बर्ड लुक केयर ऑफ हर लिटिल वंस डे एंड नाइट। और जो मदर बर्ड थी वो रात और दिन अपने बच्चों की देख रेख करने में ही लगी रहती थी, क्योंकि उसके बेबीज अभी जन्म हुआ था, उनका न्यू बॉर्न बेबीज थे, बहुत छोटे थे, इसीलिए मदर बर्ड उनकी बहुत ज़्यादा ही केयर करती थी। वन डे, लेकिन क्या हुआ था, एक दिन, देयर वॉज अ बिग स्टॉर्म, बहुत ही तेज तूफान आ गया था। देयर वॉज थंडर, बिजली, बादल जो थे वो गरज रहे थे। ठीक है, लाइटिंग एंड रेन, और जो बारिश, बिजली कड़क रही थी और बारिश हो रही थी। एंड द विंड ब्लो डाउन मैनी ट्रीज, इतना तेज तूफान आया था कि बहुत सारे ट्रीज जो थे वो गिर गए थे। ठीक है, द टॉल ट्री इन विच द बर्ड्स लिव्ड ऑल्सो केम डाउन। जो वो बड़ा सा ट्री था जिस पर मदर बर्ड का नेस्ट था, घोंसला था, वो भी नीचे गिर जाता है। अ बिग हैवी ब्रांच हिट द नेस्ट। एक बहुत ही हैवी ब्रांच थी, वो उस हिट कर देती है, उस नेस्ट से टकरा जाती है। ठीक है, उस नेस्ट से जब वो हिट करती है, उसको लगती है, तो क्या होता है, उसमें मदर बर्ड की डेथ हो जाती है। ठीक है, एंड किल्ड द मदर बर्ड फॉर्चुनेटली। लेकिन फॉर्चुनेटली का मतलब होता है भाग्यवश, फॉर द बेबी बर्ड्स। भाग्यवश मदर बर्ड तो किल हो जाती है, बट दोनों जो छोटे से बेबीज थे वो बच जाते हैं। ठीक है ना, द स्ट्रॉन्ग विंड ब्लो देम अवे टू द अदर साइड ऑफ द फॉरेस्ट। और वो हवा के साथ दूसरी जंगल की दूसरी तरफ चले जाते हैं, है ना, उड़कर चले जाना। हवा बहुत तेज है तो बच्चे छोटे हैं, तो वो उस हवा के साथ उड़कर किसी दूसरे डायरेक्शन में चले जाते हैं। वन ऑफ देम केम डाउन नियर अ केव वेयर अ गैंग ऑफ रॉबर्स रिब्ड। एक बच्चा उनमें से केव के पास में जाकर के गिर जाता है। केव गुफा होती है, रॉबर्स जहां पर रहते हैं, रॉबर्स की गैंग। ठीक है, तो वो वहां पर एक बच्चा जाकर के गिर जाता है। द अदर लैंडेड आउटसाइड अ ऋषिज आश्रम अ लिटिल डिस्टेंस अवे। और थोड़ी ही दूरी पर एक ऋषि का आश्रम होता है, वहां पर एक दूसरा बेबी जो था वो उस ऋषि के आश्रम के पास जाकर गिर जाता है। अब मदर बर्ड के दो बच्चे थे और दोनों अलग अलग हो जाते हैं। एक बच्चा आप देख सकते हैं, ये केव है ना, यहाँ पर रॉबर्स रहते हैं, उनकी गैंग रहती है, और ये बच्चा जो है वो केव के पास जाकर गिर जाता है। और सेकंड में देख सकते हैं ये आश्रम है, ऋषि का आश्रम है, और एक बच्चा
यहाँ गिर जाता है। तो दोनों भाई अलग अलग, दोनों बर्ड्स एक दूसरे से अलग हो जाते हैं। दे पास्ड, जैसे दिन गुजरते हैं, एंड द बेबी बर्ड्स बिकेम बिग बर्ड्स। ठीक है, जो बच्चे होते हैं छोटे थे, जैसे जैसे दिन गुजरते हैं वो बच्चे भी बड़े हो जाते हैं, बड़ी बर्ड बन जाते हैं। वन डे, एक दिन, द किंग ऑफ द कंट्री केम टू द फॉरेस्ट टू हंट। एक राजा आता है अपने देश से, जंगल में आता है शिकार करने के लिए। He saw a deer, और वो एक हिरन को देखता है, and rode after it, और वो उसके पीछे जाता है क्योंकि उस राजा को शिकार करना था। It ran deep into the forest, और वो हिरन जो था वो एक घने जंगल में चला जाता है, और followed by the king, और राजा उसके पीछे करता हुआ उस जंगल में चला जाता है। Soon the king lost his way and did not know where he was, लेकिन जब उसको पता चलता है कि वो रास्ता भूल गया है, उसको नहीं पता कि वो अब कहाँ है, क्योंकि हिरन जो था वो बहुत ही ज़्यादा डीप में चला जाता है, गहराई में चला जाता है, और राजा अपना रास्ता भूल जाता है। He rode on for a long time till he came to the other side of the forest, और एक लंबे समय तक वो चलता जाता है राजा, जब तक वो फॉरेस्ट के दूसरी साइड पर नहीं पहुंच जाता। आप सपोज करिए ये फॉरेस्ट है, ठीक है, राजा यहाँ होता है और वो फॉरेस्ट के सेकंड दूसरी साइड निकलकर आ नहीं जाता जब तक वो चलता जाता है। वेरी टायर्ड बाय नाउ, अब वो बहुत ज़्यादा थक गया था। ही गॉट ऑफ हिज हॉर्स and sat down under a tree that stood near a cave, और वो अपने हॉर्स से, अपने घोड़े से नीचे उतरता है और एक ट्री के नीचे बैठ जाता है, एक केव के पास। ठीक है। सडनली ही हर्ड अ वॉइस क्राई आउट, अचानक ही उसको एक आवाज़, चिल्लाने की आवाज़ सुनाई देती है। क्विक हरी अप, यानी जल्दी करो, हरी अप, उसको आवाज़ सुनाई देती है राजा को। देयर समवन अंडर द ट्री, और कोई ट्री के ऊपर था। कम एंड टेक हिज ज्वेलर्स एंड हिज हॉर्स, इसको जल्दी आओ इधर, और इसके पास जो ज्वेलर्स हैं, राजा होते हैं ना, वो बहुत ज़्यादा ज्वेलरी को पहने हुए होते हैं, और उसको हम ले लेते हैं, और उसके घोड़े को भी। हरी और एल्स, हरी और एल्स हिल स्लिप अवे, वो बर्ड आवाज़ लगाती है कि जल्दी आओ और इसके ज्वेलर्स और इसका घोड़ा ले लो, नहीं तो राजा क्या है, स्लिप अवे, यहाँ से चला जाएगा। द किंग वॉज अमेज्ड, जो किंग होता है वो अमेज्ड हो जाता है। ही लुक्ड अप एंड सॉ अ बिग ब्राउन बर्ड ऑन द ट्री अंडर विच ही वॉज सिटिंग, वो देखता है कि जहाँ पर वो बैठा था उस पेड़ के नीचे, उस ट्री पर एक बिग ब्राउन बर्ड होती है। ये वही बर्ड थे जो दो भाई थे, एक रॉबर्ट्स के पास आ गई थी, तो वो रॉबर्ट्स के साथ रहकर उसी की कंपनी की तरह, उसके साथ रहने पर उसी की तरह बिहेव करना सीख जाता है। ठीक है, और उनको बताता है कि अब कौन आ रहा है और क्या करना है। ही ऑल्सो हर्ड फेंट नॉइजेज इशूइंग, तो उनको एक फेंट मतलब होता है धीमी धीमी आवाज़ आ रही थी। फ्रॉम द केव, उस गुफा से एक धीमी आवाज़ आ रही थी। ही क्विकली गॉट ऑन टू हिज हॉर्स, वो जल्दी ही अपने हॉर्स पर बैठता है। एंड रोड अवे एज फास्ट एज ही कुड, जितना जल्दी हो सकता है वह वहाँ से निकल जाता है। ठीक है, क्योंकि जब ऐसी आवाज़ें आ रही थी तो वो जो राजा था वो भी अमेज्ड हो जाता है, ये कैसी आवाज़ है, इसलिए वो वहाँ से चला जाता है। द किंग वॉज अमेज्ड टू हियर अ सिमिलर वॉइस अगेन, राजा अमेज्ड हो जाता है, एक बार दोबारा उसको वैसी ही सेम आवाज़ सुनाई देती है। ही केम टू नो द बर्ड्स ट्रू स्टोरी, वो जानना चाहता है कि ये बर्ड की जो स्टोरी है वो क्या है। ही मेड द ऋषि हु एक्सप्लेन द बिहेवियर ऑफ ईच बर्ड, फिर वो ऋषि से मिलते हैं, वो उनके बर्ड के बिहेवियर को एक्सप्लेन करते हैं। ठीक है, चलिए।
Soon he came to the clearing which looked like as an ashram. वो जैसे ही आश्रम उसको दिखने लगता है वो वहां आ जाता है ऋषि के आश्रम में, क्योंकि ऋषि का आश्रम और वो केव थोड़ी ही दूरी पे थे जहां पर दोनों बर्ड गिरे थे। एक केव में गिरा था और एक ऋषि के आश्रम के पास गिरा था। ठीक है, इट वॉज द ऋषिज आश्रम। तो ये क्या था, ये जो आश्रम की तरह जो लुक दिख रहा था वो ऋषि का आश्रम था। द किंग टाइज हिज हॉर्स टू अ ट्री एंड सैट डाउन इन इट्स शेड। और जो किंग था वो बहुत ज़्यादा थक गया था, वो थकने की वजह से ही उस केव के पास बैठा था, बट बर्ड की आवाज़ से वो वहाँ से आ गया था, इसलिए वो अपने बहुत ज़्यादा थक गया था। वो अपने हॉर्स को बांध देता है ट्री से और उस शेड में, उस ट्री की शेड में नीचे बैठ जाता है। सडनली ही हर्ड अ जेंटल वॉइस अनाउंस। अब उसको जेंटल वॉइस यानी बहुत ही ज़्यादा नर्म आवाज़, बहुत ही ज़्यादा प्यार से कोई बोल रहा है, वेलकम टू द आश्रम, आश्रम में आपका स्वागत है सर, प्लीज़ गो इनसाइड, कृपया अंदर आइए एंड रेस्ट, और रेस्ट कर लीजिए। ठीक है, द ऋषि विल बी बैक सून, ऋषि जल्दी ही आ जाएंगे। देयर्स सम कोल्ड वाटर इन द पॉट, और कुछ थोड़ा पानी जो पॉट में है वो आप पी लीजिए। प्लीज मेक योर सेल्फ कंफर्टेबल, आप यहाँ आराम से बैठिए। द किंग लुक्ड द किंग लुक्ड अप एंड सॉ अ बिग ब्राउन बर्ड इन द ट्री। अब किंग ऊपर देखता है, एक उस पेड़ पर एक बड़ी सी बिग ब्राउन बर्ड होती है। ही वॉज अमेज्ड, वो अमेज्ड हो जाता है। दिस वन लुक्स लाइक द अदर बर्ड आउटसाइड द केव, ही सैड टू हिमसेल्फ लाउडली। वो खुद ही से बात करता है कि उसको अभी थोड़ी देर पे केव के पास में जो ट्री था उसके वो बर्ड बिल्कुल सेम ऐसी ही थी जैसे कि मैं यहाँ देख रहा हूँ। यू आर राइट सर। तो वो बर्ड सुनती है तो वो बोलती है कि आप सही कह रहे हैं सर। आंसर द बर्ड, बर्ड आंसर करती है। ही वॉज माई ब्रदर, वो मेरा भाई है, बट ही हैज़ मेड फ्रेंड्स विद रॉबर्ट्स, लेकिन उसने अपने फ्रेंड्स जो हैं वो रॉबर्ट्स को बनाए हुआ है, क्योंकि वो बचपन से ही अलग हो गया था तो रॉबर्ट्स ने ही उसको पाला था और उसको अपने ही जैसा बना लिया था। क्योंकि जो एनिमल्स होते हैं वो एक उसी की देखम देख करने की कोशिश करते हैं। जिस तरीके से रॉबर्ट्स की कंपनी थी उसी तरीके से वो बर्ड हो गया था। ये बर्ड एक आश्रम में था तो इसने ऋषि के साथ रहा, इसके अंदर विनम्रता थी और बहुत ही ज़्यादा सबका आदर और सत्कार की भावना थी। ही नाउ टुक्स एज दे डू, इसलिए वो उन्हीं की तरह, रॉबर्ट्स की तरह ही बात करता है। ही डज नॉट टॉक टू मी एनी मोर, और अब वो उससे बात भी नहीं करता है अपने भाई से। जस्ट देन द ऋषि एंटर्ड द आश्रम, तभी ऋषि जो हैं वो आश्रम में एंटर करते हैं, प्रवेश करते हैं। वेलकम सर, स्वागत है सर। ही सैड टू द किंग, राजा कहते हैं, प्लीज कम इनसाइड एंड मेक योर सेल्फ एट होम, कृपया अंदर आइए और आप यहाँ पर अपने ही घर जैसा महसूस कीजिए कि ये आपका घर है और आप आराम से कंफर्टेबल हो जाइए। ठीक है, यू लुक टायर्ड, आप थके हुए दिख रहे हैं। रेस्ट फॉर अ वाइल देन यू कैन शेयर माई फूड, आप थोड़ा सा रेस्ट कर लीजिए, उसके बाद आप मेरे साथ खाना खा सकते हैं। ठीक है, इस पिक्चर में देखिए, ये ऋषि हैं, ये बर्ड है और ये राजा है। द किंग टोल्ड द ऋषि द स्टोरी ऑफ द टू बर्ड्स and how each had behaved so differently through they looked so alike। किंग जो हैं वो ऋषि को ये स्टोरी बताते हैं, दो बर्ड की स्टोरी, जो एक उनको केव के पास मिली थी और एक ये कि ये दोनों एक दूसरे के जैसी हैं, बट इनका जो बिहेवियर है वो एक दूसरे से बहुत ज़्यादा ही डिफरेंट है। द फॉरेस्ट इज फुल ऑफ सरप्राइजेज, ये जंगल है ये सरप्राइज से भरा हुआ है। ही सैड, वो कहते हैं, द होली मैन स्माइल्ड एंड सैड, ऋषि को होली मैन कहा गया है यानी कि वो एक धार्मिक व्यक्ति थे।
आफ्टर ऑल वन इज नन बाय द कंपनी वन कीप्स। हम अपनी कंपनी जैसे ही बन जाते हैं, जैसे हमारी कंपनी होती है, जैसे हमारे आसपास के लोग होते हैं, हम पर भी उनकी संगत का पूरा असर हो जाता है। अगर आप अच्छे लोगों के साथ रहते हैं तो आप अच्छा बिहेव करेंगे, और अगर आपके साथ कोई अच्छे लोग नहीं हैं तो आप धीरे धीरे उनके जैसे ही बन जाएंगे। दैट बर्ड हैज़ ऑलवेज हर्ड द टॉक ऑफ रॉबर्स। उस बर्ड ने हमेशा रॉबर्स की बात को सुना है। ही इमिटेट्स दैम, तो वो उन्हीं की तरह, इमिटेट्स का मतलब होता है नकल करना, वो उन्हीं की तरह नकल करता है। एंड टॉक अबाउट रॉबिंग पीपल, और लोगों को उसके रॉबर के बारे में, कि आपको कैसे लोगों को लूटना है उसके बारे में ही उनको इन्फॉर्मेशन करता है। वो उनको इन्फॉर्म ही तो कर रहा होता है कि आ जाओ, कि और इन जो किंग है जो बैठे हुए हैं, इससे पहले कि ये चले जाएं, इनकी ज्वेलरी और इनका हॉर्स ले लो। तो इस तरीके से ही वो बात करता है। दिस वन हैज़ रिपीटेड वॉट ही वॉज ऑलवेज हर्ड, जैसा वो सुनते हैं वैसा ही वो रिपीट करते हैं। ही वेलकम्स पीपल टू द आश्रम, जब लोग आते हैं मेरे आश्रम में तो ये जो मेरे पास जो बर्ड है वो इनको वेलकम करते हैं, वेलकम करता है बर्ड। एंड नाउ कम इनसाइड एंड रेस्ट, और अंदर आने के लिए और रेस्ट करने के लिए बोलता है। आई विल टेल यू मोर अबाउट दिस प्लेस एंड दीज बर्ड्स, मैं आपको इस प्लेस के बारे में और इन बर्ड्स के बारे में और बहुत सी बातें बताऊंगा। ठीक है, तो ये स्टोरी बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है। इसमें आपने देखा होगा, आपको इस स्टोरी से क्या मोरल मिलती है। आपको इस स्टोरी से ये मोरल मिलती है कि दो बर्ड्स थे, अलग अलग हो जाती हैं, एक रॉबर के पास चला जाती हैं तो वो रॉबर की ही लैंग्वेज को यूज़ करते हैं, उसी की तरह बोलते हैं और उसी की तरह ही बात करते हैं। और सेकंड बर्ड को आपने देखा है, वो आश्रम में चली जाती है, तो आश्रम में ऋषि के साथ रहती है, तो ऋषि जैसा ही उसका भी बिहेवियर हो जाता है, बहुत ज़्यादा ही विनम्र होती है और सबको वेलकम करती है, अंदर बुलाती है और रेस्ट करने के लिए बोलती है। तो दोनों बर्ड में कितना डिफरेंस हो गया। हालांकि वो दोनों भाई ही हैं, बट जिस कंपनी के साथ वो रहे हैं वो उसी की तरह बन गए हैं। आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आए, तो प्लीज़ इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू।